ढोरसर में होगा पितृदेव लालू जी महाराज का छठा वार्षिक महोत्सव। महोत्सव में होगा विशाल भंडारे का आयोजन। प्रातः 11 बजे से होगा सत्संग कार्यक्रम का आयोजन। प्रसिद्ध बाल गायक कलाकार प्रवीण भावरिया करेंगे भजनों से मंत्रमुग्ध। सेवक दे रहे हैं वार्षिकोत्सव की तैयारियों को आखिरी अंजाम। वार्षिकोत्सव में आएंगे दूर दराज से श्रद्धालु। हलवाई कर रहे भोजन प्रसादी की तैयारी। मंदिर को लाइटिंग की सजावट से दिया भव्य रूप। पितृदेव लालू जी महाराज का किया जाएगा भव्य श्रृंगार। गौशाला द्वारा की जा रही गोवंश की सेवा। सभी ग्रामवासियों और श्रद्धालुओं का रहता है पूर्ण सहयोग। भगवान जी करते हैं मंदिर की सेवा। सैकड़ों बहुमाशाओं का किया जाएगा सम्मान। मंदिर में क्या क्या प्रोग्राम होने वाला है? ये यहाँ लालू जी महाराज का मंदिर है, तो इसमें कल का जो प्रोग्राम हो रहा है उसमें ये छठा वार्षिक महोत्सव हो रहा है और सभी श्रद्धालु यहाँ मिलके ये प्रोग्राम सेट कर रहे हैं। कल जो आपके यहाँ पे सत्संग का प्रोग्राम होगा उसमें क्या स्पेशल होने वाला है? कल इस सत्संग में एक गायक कलाकार आएगा, 11 साल का लड़का है, उसका नाम प्रवीण भावरिया है। वो अपनी प्रस्तुतियाँ देगा कल। सत्संग वगैरह भजन वगैरह होते हैं। चारों तरफ के लोग बाग यहाँ एकत्रित होते हैं और उसका आनंद लेते हैं। कितने लोग यहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं? 4-5 हज़ार आदमी इकट्ठे होते हैं। प्रोग्राम कितने बजे से स्टार्ट हो जाएगा? ये प्रोग्राम 10 बजे से स्टार्ट होता है, रात को 11 बजे तक चलता है। यहाँ जो ये मंदिर बना हुआ है, ट्रस्ट बना हुआ है, इसके अंदर और क्या काम होते हैं? गौशाला का काम हो जाता है साहब। बाबा जी कितनी गायें यहाँ पे हैं गौशाला में? 500 गए हैं साहब। और कैसे किस तरीके से उनको चारे पानी की व्यवस्था होती है? व्यवस्था करते हैं साहब। कौन करते हैं? फिलहाल देख फिर बड़ो नाम बताएंगे आपका? सीताराम यादव। सीताराम जी, यहाँ पे क्या क्या प्रोग्राम होने वाला है कल? यहाँ पे कल भजन संध्या है, झांकियाँ हैं, भंडारे का प्रोग्राम है। क्या स्पेशल यहाँ सत्संग के प्रोग्राम में होने वाला है कल? प्रवीण बावरिया 11 साल का बच्चा है जो अपनी प्रस्तुतियाँ देगा। वह और झांकियों का प्रोग्राम है जो स्पेशल होगा। यहाँ पे जो गौशाला बनी हुई है उसको कौन मैनेज करता है? ये मंदिर कमेटी है और उसकी कमेटी बना रखी है, वो मैनेज कर रही है उसको। हम आपको जानकारी दे दें कि कल श्री पितृदेव लालू जी महाराज ढोरसर में कल विशाल सत्संग प्रोग्राम और भंडारे का आयोजन होगा, जिसमें 11 साल के गायक हैं प्रवीण भावरिया, उनके भजनों की प्रस्तुति यहाँ पे होगी। और खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।